कफ का कौन सा गुण क्या प्रभाव डालता है, इसको मैं अभी आपको बताने का प्रयास करता हूँ। इसको आप समझिए कि कफ गुण शरीर पर क्या प्रभाव डालता है। भारीपन, यानी कि शरीर में भारीपन है, एकदम शिथिलता है, कुछ मन करने का मन नहीं है, या उसके बाद में भारीपन के साथ साथ में तो उसका जब भारीपन हो जाता है तो फिर उसका प्रभाव क्या होता है। आप ये कहेंगे ना, प्रभाव होने पर स्थिरता रहेगी, आदमी थोड़ा सा पड़ा पड़ा रहेगा, या फिर चलने भी होगा तो दौड़ेगा नहीं, तेजी से नहीं चलेगा। आप देखोगे वो आराम आराम से एकदम कछुए के चाल पर मस्ती मस्ती धीरे धीरे। ये कफ का एक पहला एकदम बड़ा पहचान है। दूसरे फिर आप कहेंगे शीतलता, जैसे मैंने कहा ना कि उसके बहुत सारे लक्षण है, उसमें शीतलता दूसरा है। तो इसका फिर प्रभाव क्या होगा। शीतलता ज़्यादा होने से शरीर में जो शीत तत्व ज़्यादा होने से क्या होगा, जठराग्नि मंद पड़ेगी, पित्त स्वाभाविक रूप से कम हो जाएगा, वायु की गति कम होगी, तो फिर क्या होगा, भूख ही नहीं लगेगी। जब ज़्यादा शीतलता रहती है, आपने देखा कि ठंड में प्यास कम लगती है, क्योंकि शरीर में जब शीत तत्व की अधिकता होती है तो प्यास भी कम लगेगी। अच्छा, जब ठंडक होती है तो फिर गर्मी भी कम लगेगी, क्योंकि उससे शरीर के अंदर पहले से ही एक वो है शीतलता है, तो थोड़ी सी गर्मी कम लगती है, और गर्मी कम लगेगी और ठंडक होगी तो पसीना भी स्वाभाविक रूप से कम आएगा। पित्त प्रकृति वालों को पसीना भी ज़्यादा आता है, परंतु ये जो कफ वालों को पसीना भी कम आता है। तीसरी बात, जैसे कहा कि उसकी जो पहचान है, हम कहते हैं ना मृदुता या कोमलता उसकी एक पहचान है कफ की, तो उससे फिर उसका प्रभाव क्या होता है। कफ की प्रकृति मृदुता और कोमलता होने की वजह से आप ये ध्यान रखिए, शरीर में सुंदरता, एक जो कफ प्रकृति को तो मस्त भी रहते हैं, एकदम प्रसन्न रहने वाला, और दूसरा जो गोरे लोग हैं, चिकने चट्टे जो हैं, यानी कि जो सुंदरता वह कफ के कारण से ज़्यादा होता है। यानी कि जिन देशों में, जिन लोगों में कफ की अधिकता होती है वो सुंदर होते हैं। और इसीलिए ध्यान रखना, क्योंकि कफ प्रकोपित होने से वो कफ का जो स्थान है वह हमारे गला, फेफड़े, हृदय, ये सब स्थान कफ के स्थान हैं। ज़्यादा जो एकदम तुरंत प्रभाव पड़ता है तो हमारी जो नासा है, नासिका है, वो कफ का स्थान है। इसीलिए जितने भी जो वायरल और बैक्टीरियल डिजीज होते हैं उनका प्रभाव तुरंत उन अंगों पर पड़ता है। क्षमा करिएगा, इसीलिए यूरोप और अमेरिका आदि देशों में यह जो एक ये अनुसंधान का विषय हो सकता है, जो बैक्टीरियल और वायरल रोगों का प्रभाव ज़्यादा पड़ता है। शायद ये कोविड-19 का भी जो प्रभाव आप देखेंगे, जो अमेरिका के अंदर ऐसा नहीं है, क्षमा पूर्वक मैं कहना चाहता हूँ, वहाँ पर भी चिकित्सा की दृष्टि से वहाँ पर भी बहुत प्रयास कर रहे हैं। वे जितने भी हमारे साइंटिस्ट हैं, वैज्ञानिक हैं, भारत में भी कर रहे हैं। यदि मृत्यु की मात्रा की बात करें या कोरोना के अटैक की बात करें तो वहाँ ज़्यादा क्यों है, वो वहाँ पर कफज प्रकृति के लोग ज़्यादा रहते हैं। ज़्यादा होने की वजह से वो कफ वाले को ये जो वायरल और जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन है ज़्यादा प्रभाव डालता है। और उसके लिए ज़रूरी है कि जितने भी जो कफ का शमन करने वाले जो पदार्थ हैं, वायु को बढ़ाने वाले पदार्थ हैं, पित्त को जो है बढ़ाने वाले पदार्थ हैं, यदि हम इनका सेवन करें, यानी जितने भी काढ़े हैं, काली मिर्च है, लौंग है, सौंठ है, पीपल है, ये आपकी जो है बड़ी इलायची है या लहसुन है, इनका काढ़ा पिला दो। मैं पूरी इस बात को पूरी प्रामाणिकता से इस बात को कहना चाहता हूँ कि आयुर्वेद के काढ़ों से सीधे तौर पर यदि ठीक है उसका अभी एविडेंस बेस्ड मेडिसिन के रूप में प्रमाण ना भी हो, कोविड-19 के लिए यानी कोरोना जैसे वायरस के लिए ये जो आयुर्वेद के काढ़े हैं, जितने भी बैक्टीरियल और वायरल प्रॉब्लम्स हैं उनको बचाने के लिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। हमको ये समझना चाहिए। तो निश्चित रूप से कफ से शरीर तो सुंदर दिखेगा, परंतु जो रोग प्रतिरोधक क्षमता में, विशेष करके जो वायरल और बैक्टीरियल डिजीज को सहने की क्षमता में वहाँ पर न्यूनता रहती है। ये इसका प्रमाण है और इसीलिए इससे बड़ा कोई उदाहरण भी नहीं हो सकता।